नमस्कार दोस्तों, नए और एक वीडियो पे आप लोगों का स्वागत है। हम यहाँ पे ड्रेन ब्लॉकेज का प्रॉब्लम था। यहाँ पे हमने देखा यहाँ पे 1 रुपये का एक सिक्का फंसा हुआ था और गंदा भी था, तो हम इसको सफा कर लेंगे। और देखिए अभी ड्रेनेज सही हो गया। अभी इसको भी फ्रेश कर लेंगे खोल के, क्योंकि यहाँ पे सेडिमेंट जमा पड़ता है। तो धो लिया हमने, इसको कपड़ा से सुखा लेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए चैनल पे जाइए, पूरा फुल वीडियो है। अब इसको सेट कर देंगे, अब इसको टाइट कर देंगे। अभी देखिए पानी भर रहा है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अभी ड्रेन पे बैठा देंगे। अभी ड्रेन हो रहा है। अभी देखिए पूरा पानी निकल गया। प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू सो मच।